देख रहे सर कितना गंदा है। यही जब भी आप वॉश करेंगे आपके कपड़े में गंदा फील लगेगा। स्पेशली ब्लैक कपड़े में ज़्यादा रैशेस आते हैं। ठीक है, चलिए आज इसको सफ़ा करते हैं। हमने ले ली इस तरह का ब्रश, देखते इससे होता है कि नहीं सफ़ा। दो से 3 महीने में कभी कभार मशीन को साफ कर लिया कीजिए, नहीं तो आपका गंदा ही आपके कपड़े में बार बार लगते रहेगा। थोड़ा सा क्लोरीन बीज मिलाए, देखते इससे होता है कि नहीं फास्टर बीज है इसमें। खासकर नट को ध्यान देखिएगा, हम खुद नहीं देखे तो नट को सेव करके रख लीजिए इसको। फिलहाल तो मेरे किसी काम नहीं है, उसको इस तरह का कुछ छोड़ रहे हैं, बाद में एक दिन फिर से करेंगे। दिन कपड़ों को ब्रश लेके जो वॉशिंग मशीन है आपको फ्लिपकार्ट से मंगाते हैं, फ्लिपकार्ट से मार देते हैं, बहुत अच्छी मशीन है। जो तो ये ऑटोमेटिक नहीं है, मैनुअल है, लेकिन बहुत मशीन है। चाहे तो ऐसे चाहे कर सकते हैं, मार्क कर हाथ में मशीन। चलिए वॉश करके देखते हैं।
इस पे भी थोड़ा क्लोरीन ब्लीच डाल रहे हैं, देखिए क्या होता है। तो सर्फ भी ऐड कर लीजिए। चलिए इसको साफ करके देखते हैं। इससे से उठने से आ रहा। चलिए इसको गर्म पानी से ट्राई कर रहे हैं, देखते उठता कि नहीं है। फिर इसको हल्का हल्का ढालते हैं। थोड़ा सोडा मिक्स कर दिए। फिर इसमें ही साफ किए, इसलिए फिर से टाइम मिलेगा तो साफ करेंगे।
इस तरह का नट ठीक से रखेगा, गुम हो जाए तो जल्दी मिलेगा भी नहीं। ये है वॉशर, इसको लगा दिए। हमको पता है कि साफ़ हुआ नहीं सही से, जस्ट लेकिन आज ट्राई करते थे कि देखिए कितना गंदा है, या फिर खोल सकते कि नहीं हम, समझे। चलिए, कम से कम समझता है कि इस तरह खुल जाएगा तो फिर दोबारा हम लोग खोल सकते हैं। इसको वाइट कैप भी लगा दे रहे हैं। चलिए, इसमें पानी डाल के वो देख ले रहे हैं। अच्छा मशीन है, फ्लिपकार्ट से लिए है, मार्क। सिंपल है लेकिन बेस्ट है। अच्छा स्पिन हो रहा है। चलिए, बाय, हैव अ नाइस डे।